गाइस वेलकम टू अनदर व्लॉग। और आज है हमारा व्लॉग कंपैरिजन वीडियो में, जैसे आपको बोल रहा था। और आज देख सकते हो पीछे लगी है BS6 और लगी है BS4। आपको बताते हैं पहला डिफरेंस जो है वो है पावर का है। वो है 43.5 bhp और 42.9 bhp। सेकंड है जो है हीटिंग इशू, वो इसमें नहीं है क्योंकि इसकी बैंड 5 जा रही है नीचे से, देख सकते हो। और जो हमारी BS4 की है वो जा रही है इंजन की तरफ से, तो इसमें हीटिंग इशू बहुत है। थर्ड डिफरेंस है ग्राउंड क्लियरेंस का, देख सकते हो लगभग सेम ही है, बस इसकी अंडर वैली यहाँ पे और इसके जो अंडर वैली से नीचे एग्जॉस्ट जा रहे हैं तो ज़्यादा नीचे ग्राउंड लगती है, देख सकते हो। बाकी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। नेक्स्ट आपको एग्जॉस्ट नोट सुना देते हैं BS6 और BS4 का। पहले सुनाते हैं BS6 का। हाँ वो तो निकले बड़ी भी किल्लत है, पता है बड़का इनको। ठीक है, आया नहीं, गियर नहीं शो कर रही है। हाँ न्यूट्रल है, अब आया। पहले आपको सुनाते हैं आइडल साउंड इसकी। अब थोड़ा रैप करते हैं। अब सुनाते हैं BS4 की। इसका थोड़ा बेस कम है, थोड़ा मतलब इसके मुकाबले बोलता हूँ। रिफाइंड है ना ये, इसकी चेक कर सकते हो आप आइडल साउंड। इसकी ज़्यादा साउंड है क्योंकि ये है रॉ और वो रिफाइन कर दी थी जब ये आई थी। और फिफ्थ है हमारा इसका मीटर का जो ये देख सकते हो इंटरफेस, वो इसका तो ग्लो ही बड़ा है, मेरे का डल है। मेरी का चेक कर सकते हो कितना डल है। कट कट कट। सो गाइस नेक्स्ट है हमारा क्विक शिफ्टर पे। वो इसमें तो आता नहीं था, इसमें आया। ऑटो ब्लिपर भी है इसमें। क्विक शिफ्टर जिनको नहीं पता को होता है कि विदाउट क्लच आप गियर शिफ्टिंग कर सकते हो, डाउन भी और अप भी। और बाकी लुक तो यही है, देख सकते हो आप। बाकी गाइस आपको मिलते हैं हम ड्रैग रेस में। थोड़ा सा देख सकते हैं फर्स्ट गियर में करेंगे हम, यहाँ पे ज़्यादा वो रोड नहीं है वरना चलान का सीन हो जाएगा कल की तरह। मिलते हैं आपको ड्रैग रेस में। तो गाइस अब देखते हैं BS4 BS6 का। मैं तो नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हमने थोड़ी सेफ्टी की। बाकी आपको दिखाते हैं। A few moments later. वो रही 6 और वो रही। अभी यहाँ पे खड़ते हैं हम, देखते हैं क्या ज़्यादा। बाकी तो राइडर पे डिपेंड होता है कि पावर नहीं देखी जाती है। Few inches later. ओह बिल्ली, बस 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 बस। उधर बाइक छुटी, बिल्ली बच गई। बिल्ली बच गई थी, बिल्ली। गाइस वो कर इसको रुक। ले गाइस देखो ना, आपने बिल्ली बच गई। यही होता है भाई। अब आने दो उनको फिर से। ये ज़्यादा वर्किंग रोड नहीं है, यहाँ पे ज़्यादा गाड़ियाँ नहीं आपको तब कर रहे हैं। और यही है, यहाँ पे ज़्यादा हम कर नहीं सकते। बाईपास में जाएंगे तो आजकल पुलिस वाले बहुत है, दिखाते हैं आपको। ये गाइस इक्वल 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 इक्वल, इससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं था यार। राइडर भी डिपेंड है, देख सकते हो जैसे। बढ़िया।
सो गाइस आपने चेक कर लिया होगा, बाकी देख सकते हो राइडर पे डिपेंड होता है, बाइक पे बहुत एक्सपीरियंस है तो देख सकते हो बाइक पे हमने दी थोड़ी टक्कर या यहाँ टक्कर। बाकी पहले भाई चला रहे थे, मैं क्या कर लेते हैं क्योंकि मेरे थोड़ा गियर में थोड़ा वो नहीं होता। तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, छोटा सा ब्लॉग से कंपैरिजन लाने से हम ले आए हैं। बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग पे, मोटो ब्लॉग सेटअप बनाएंगे हम, उसका बनाएंगे आपको ब्लॉग। और ठीक है गाइस।